अब नेक्स्ट फैक्टर जो हम देखेंगे दैट इज लिविंग ग्रुप, बेसिकली नेचर ऑफ लिविंग ग्रुप। अब इसका मतलब क्या है, पहले तो लिविंग ग्रुप समझना जरूरी है कि लिविंग ग्रुप का मतलब क्या है। ये आपने पहले पढ़ा होगा कि मान लो मेरे पास कोई कंपाउंड है ए बी, इसमें मुझे सब्स्टिट्यूशन करनी है कि मेरे पास मेन पार्ट ये है और मुझे बी की जगह कोई और पार्ट सब्स्टिट्यूट करना है, मान लो इसमें एक्स करना है, इससे मुझे बनाना है ए एक्स और बी अलग हटाना है। ठीक है, तो इसमें क्या लिविंग ग्रुप क्या हुआ, लिविंग ग्रुप हुआ बी, जैसे कि नाम से पता चल रहा है ऐसा ग्रुप जो कंपाउंड को छोड़ के चला जाए और अलग हो जाए और उसकी जगह दूसरा मेरे पास जो रिएक्टेंट था वो उसको सब्स्टिट्यूट कर दे जो ए एक्स बन गया, तो इसे कहते हैं लिविंग ग्रुप। अब नेचर ऑफ लिविंग ग्रुप पे कैसे डिपेंड करेगा, देखो सीधी सी बात है कि जितना ज्यादा नेचर होगा लिविंग ग्रुप का, मतलब लिविंग ग्रुप जितना ज्यादा स्टेबल होगा कंपाउंड को छोड़ने के बाद, जैसे कि यहाँ पे ए बी था और यहाँ पे बी अलग हो गया, अब बी जितना ज्यादा स्टेबल होगा तो रिएक्शन की टेंडेंसी होगी उतनी ज्यादा फॉरवर्ड जाए, तो रिएक्शन उतनी ज्यादा फिजिबल होगी। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि जितना ज्यादा स्टेबल लिविंग ग्रुप होगा उतनी ही स्टेबल उतनी ही ज्यादा फिजिबल हमारे पास रिएक्शन होगी। और अगर ये लिविंग ग्रुप स्टेबल नहीं हुआ तो क्या होगा, तो रिएक्शन किसी और मैकेनिज्म के थ्रू जाना पड़ेगा, फिर तो बी बनाना फिजिबल नहीं हो पाएगा ना, फिर इसका कोई और मैकेनिज्म होगा। इफ बी इज स्टेबल तब तो ठीक है, हमने भी ये प्रोसीजर ले लिया। इफ बी इज नॉट स्टेबल ट्राई समथिंग एल्स। ठीक है, हमें कोई और मैकेनिज्म के थ्रू रिएक्शन प्रोसीड करानी पड़ेगी। अब नेचर ऑफ लिविंग ग्रुप कैसे पता लगे, देखो कुछ तो बहुत कॉमन से लिविंग ग्रुप हैं जो काफ़ी स्टेबल होते हैं, वो आयंस भी हो सकते हैं और न्यूट्रल कंपाउंड भी हो सकते हैं। ठीक है, आयन में सबसे कॉमन हम देखते हैं क्लोराइड आयन, ब्रोमाइड आयन, आयोडाइड आयन, मतलब हेलाइड आयन, बस उसमें क्लोराइड स्टेबल नहीं होता, ये तीनों जो हेलाइड आयन है ये काफ़ी स्टेबल लिविंग ग्रुप होते हैं। और कौन से होते हैं, और हमारे पास होता है सल्फोनेट। ठीक है, इसी तरह से एक होता है फॉस्फेट, एल्काइल फॉस्फेट बेसिकली RPO4-। ठीक है, तो मेरे पास कुछ ही लिविंग ग्रुप होते हैं। इसी तरह से न्यूट्रल वाले कौन से होते हैं, सबसे कॉमन है वाटर, ठीक है, ROH, एल्कोहल, तो कुछ इस टाइप के मेरे पास लिविंग ग्रुप होते हैं। अब ये स्टेबल क्यों है, देखो साफ सी बात है, ये तो हमने डिस्कस किया था जब वाटर जब सेपरेट होता है, जब हमने डिस्कस किया था कि जब एल्कोहल बनाते हैं हैलाइड से, ठीक है ये बात हो चुकी है पहले, तो उसमें वाटर अलग से सेपरेट हो जाता है, तो उस केस में हम कहते हैं कि वाटर काफी स्टेबल कंपाउंड है, तो एक्चुअली ये एक स्टेबल लिविंग ग्रुप है, तो दैट इज वाई रिएक्शन को फिजिबल बनाता है। सिमिलरली ROH ये भी एक स्टेबल लिविंग ग्रुप है, और लिविंग ग्रुप क्या है, तो एक कंपाउंड ही बन गया ना एल्कोहल, ये एक बाय प्रोडक्ट बन जाता है रिएक्शन में। बात रही क्लोराइड, ब्रोमाइड और आयोडाइड की, क्लोराइड, ब्रोमाइड और आयोडाइड, मतलब कि हैलाइड आयन में क्या होता है, अगर आप उसको एक इलेक्ट्रॉन दे दो तो उसका ऑक्टेट कंप्लीट हो जाता है, ऑक्टेट कंप्लीट हो गया तब तो उसे स्टेबल होना ही है, तो नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन हो जाती है इन सबकी। क्या होता है नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन, तो दैट इज वाई ये स्टेबल हो जाते हैं। तो इस तरह से मेरे पास कुछ लिविंग ग्रुप होते हैं। अब ये बात हो चुकी है कि जितना ज़्यादा लिविंग ग्रुप स्टेबल होगा उसी तरह से रिएक्शन उस मैकेनिज्म के थ्रू प्रोसीड करेगी। ठीक है, अब हम कुछ रिएक्शन डिस्कस करेंगे इन सबको समझने के लिए।